आप सभी को एक प्रश्न पड़ा हुआ होगा कि वंचित बहुजन आघाड़ी की उम्मीदवार की प्रचार सभा में कांग्रेस का नेता कैसा उपस्थित है जो लोकसभा के उम्मीदवार है मैं कांग्रेस का होकर उनके समर्थन में मैं यहाँ उपस्थित रहा हूँ अब यह सवाल पैदा होता है कि मैं समर्थन में उपस्थित क्यों रहा हूँ जो महाराष्ट्र में आघाड़ी बनने वाली थी महाविकास आघाड़ी के साथ वो तो वंचित के बिना पूरी नहीं हो सकती है और आघाड़ी बनाना है और सरकार बनाना है तो बाला साहेब आम्बेडकर को साथ लिए बगैर वो आघाड़ी पूरी नहीं हो सकती और इस आघाड़ी में बिगाड़ी करने वाले अगर सबसे अगर खलनायक की भूमिका अगर किसने निभाई है तो हमारे महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष प्रदेशाध्यक्ष नाना पटोले ने बजाई है और ये नाना पटोले कांग्रेस ही नहीं है ये भाजपा ही है भाजपा वालों ने उसको कांग्रेस में भेजा और जो महाराष्ट्र में आघाड़ी बनने वाली है वो आघाड़ी कैसी नहीं बने ये जिम्मेदारी उनको जो यहां से उम्मीदवार दिया गया है उसके पार्श्व पार्श्वभूमि अगर हम देखते हैं तो उनके पिताजी विश्व हिंदू परिषद के विदर्भ प्रांत अध्यक्ष थे और जो अभी कांग्रेस ने उम्मीदवार दिया वो खुद भी अपने सोशल मीडिया पर व्हाट्सएप पर फेसबुक पर उन्होंने अपनी भूमिका बार बार दोहराई रही है और बताया है कि मैं आरएसएस का हूं